हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम है जाबिर और आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्थ। आज की वीडियो में हम कफराहत के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि 100 ml मार्केट में अवेलेबल है। इसके क्या इफ़ेक्ट हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और क्या कंपोजिशन है, क्या यूजेस हैं, क्या डोज है, क्या प्राइस है, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, सब कुछ जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, प्रोडक्ट का नाम है कफराहत, ठीक है, जो कि 100 ml में मार्केट में अवेलेबल है। आप देख सकते हैं इसकी कीमत रहती है 93 रुपीज़। और ये दिविसा यानी कि बेस्ट बायोटेक कंपनी का प्रोडक्ट है। दिविसा एक अच्छी कंपनी है, इसके बहुत सारे प्रोडक्ट मार्केट में ऑलरेडी अवेलेबल हैं। तो ये नज़दीकी मेडिकल कमिट से आपको आसानी से प्रोडक्ट मिल जाएगा। ये बहुत ही अच्छी कंपनी है, स्टैंडर्ड की कंपनी है और काफ़ी सालों से मार्केट में काम कर रही है। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी यूजेस की बात करें तो ये इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है बलगम वाली खांसी के लिए, सूखी खांसी के लिए। जब आपको बलगम हो जाता है, ये सूखी खांसी हो जाती है, तो ये उन सभी कंडीशन में काम करने में मदद करता है। ठीक है, ये आपके गले में खारिश है, ठीक है, ये आपकी आपको सांस में दिक्कत है, सांस फूलता है, सांस में प्रॉब्लम है, ठीक है, ये फिर फेफड़ों की कोई भी प्रॉब्लम हो तो उन सभी कंडीशन में भी ये काम करता है। ये फिर गले का इन्फेक्शन हो या आपको जुकाम हो रहा हो, ठीक है, या आपको जुकाम में आपको सिर दर्द रहता है तो उसमें काम करेगा। और गले के इन्फेक्शन में, गले की दुखन में, गले की सूजन में भी काम करेगा। और सूखी खारिश के लिए भी ये दवा आपको बहुत आराम देगी। और अगर आपको जैसे जुकाम की वजह से नाक में दर्द है, नोज़ की प्रॉब्लम है, तो उसमें भी ये काम करने में मदद करेगी। इसका बहुत अच्छा कंपोजिशन आप देख सकते हैं, इसके अंदर कितने अच्छे अच्छे इसके अंदर कंटेंट है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर यष्टि मधु है, तुलसी है, कंठकारी है, बनफसा है, वासा है, पिपली है, कोलाजन है और तलिस पत्र है, शुंठी है, सटी है, सतपुदीना है, शहद है, चीनी है। कितने अच्छे अच्छे कंपोजिशन हैं ये, बहुत ही अच्छे अच्छे कंटेंट से इसको इस्तेमाल किया गया, इसको तैयार किया गया है। तो मैंने आपको इसके यूजेस बता दिया कि इतनी बीमारियों में काम करता है। ये दवा आपको नज़दीकी मेडिकल कमिट से और ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगी बहुत ही आसानी से। यूजेस मैंने बता दिया। इफ़ेक्ट जैसे आपको एक चम्मच गर्म पानी के साथ दिन में 3 बार इसको खाना खाने के बाद ले ले तो 2 से 3 दिन में आपको किसी भी तरह की खांसी, खारिश, गले की सूजन, गले का इन्फेक्शन, किसी भी तरह की खारिश हो गले में, या फिर खराश हो रही हो, या खांसी है, बलगम वाली खांसी है या सूखी खांसी है, तो सभी में 2 से 3 दिन में आपको आराम दिखना शुरू हो जाएगा। ये दवा आयुर्वेदिक है, 100% आयुर्वेदिक है। इसका आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। कंपोजिशन मैंने बता दिया, डोज एक चम्मच या फिर बच्चों को आधा चम्मच, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ से लिखा हुआ है अप टू 2.5 ml दिन में 3 बार, 2.5 ml 6 साल तक के बच्चों को 2.5 ml, 6 से 12 साल तक के बच्चों को 5 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं और 12 साल से ऊपर के बच्चों को 10 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। तो 10 ml दिन में 3 बार आप इसको ले सकते हैं बड़ों के लिए, ठीक है। ये आपकी हर तरह की खांसी के, गले की प्रॉब्लम को ठीक करने में मदद करेगा। डोज मैंने इसके बता दिया। प्राइस 93 है, 100 ml मार्केट में अवेलेबल है। दिविसा एसबीएस बायोटेक कंपनी का अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट है। तो जब आप इसको परचेज़ करें, एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखें और दवाई का डोज नहीं लेना चाहिए। बच्चों की पहुंच से दवा दूर रखनी चाहिए। ये आयुर्वेदिक है, आपको बहुत ही ये राहत देगा खांसी में। इसके नाम से ही पता चल रहा है कि कफराहत है। तो फ्रेंड्स, बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए और दवाई का डोज नहीं लेना चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने सब कुछ अच्छे से आपको दे रखा है, वहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हैं और दवाई का कोर्स पूरा करना चाहिए। बाकी कुछ रहता है मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू। और जो कंपनी का जो लोगो है आप देख सकते हैं, ये कंपनी का लोगो है, ये इंडिकेट करेगा कि आपने दिविसा कंपनी का ही कफराहत परचेज़ किया है। ये ऑनलाइन भी मिल जाएगा और नज़दीकी मेडिकल कमिट से भी मिल जाएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।